बैठे थे तो मुझे पता ना थी क्योंकि हमारे गाँव में लाइट ना आ रही उसने पहले तो फॉल्ट है लाइट में। जैसे मैं हल्का से खसा तो बोला हाँ भाई तुम वो देख के खसो। मैंने कि भाई ना मैं ना तो देख के खसा लेकिन बदमाश है ना मैं ना कह रहा कुछ भी। इतने फायरिंग कर दी। कुल कितने लोग थे आप? 4 थे। जो फायरिंग करने वाला था वो कौन था? वो थोड़े मोहल्ले का ही है, जयवीर और फुगुल्लू। ठीक, आपकी कितनी गोली लगी? एक लगी मेरे। अब ठीक हो? अभी तक ऑपरेशन न हुई। हम वहाँ पर घर के पास ही छोटे से लूडो खेल रहे बच्चे हैं। ड्रिंक कर खाया तो क्या लगा ये क्या कर रहे हो? मैं क्या लगा लूडो खेल लो तो क्योंकि बोला मैं पहले बोल के तो कहा होगा तो बदमाश थी तो पहले बोलो हमें पता नहीं बात पिस्टल और तुरंत पिस्टल चला दी। जो पहले तो मेरी लगी गोली साइड में थोड़ी सी भीत की साइड में एकदम गिर गया। दूसरी गोली एक लड़का और उसके अंदर नाम को वाके मत धोखा हमारी कमर पर ठीक है वो नीचे को लोग बैठ हुए तो उसका लगी लो। तीसरी गोली उसने भीत के ऐसा करके ऐसे मारनी चाहिए मेरे मैं और थोड़ा सा बैठाऊँगा मेरी साइड में ऐसे लगी छाती साइड। चौथी या पाँचवीं ऊपर को हवाई फायरिंग करी थी। कुल कितनी फायरिंग हुई थी? 4 पाँचवीं अच्छा, कुछ ना हुआ था ना? उनका तबीयत गंभीर है। उनका गनशॉट का नाम परवेश है, 27 ईयर ओल्ड है। वो दारिया नगर से आया। उनको रात को 10 बजे गोली लग गया। हमारा हॉस्पिटल में 11 बजे आया। उनका गोली तो लेफ्ट थाई में लग गया बट वो गोली उधर का राइट साइड में राइट थाई में आ गया। अभी उनका बीपी कम होता इसलिए पेशेंट को थोड़ा स्टेबल करके उसके बाद ऑपरेशन करके निकाल देंगे। पेशेंट अभी आईसीयू में एडमिट है। मैम गोली एग्जिट हो गई है या एग्जिट नहीं हुआ, अभी अंदर ही है, राइट साइड ऑफ द टाइप। थाना जारचा के दयानगर गांव में प्रशांत नामक व्यक्ति अपने दोस्तों के साथ लूडो खेल रहा था। उधर से जयवीर नामक व्यक्ति गुजरा तो प्रशांत ने खांसने की बात की तो उस पर जयवीर से उसका कुछ वाद विवाद हुआ कि भाई मैं देख के तो खांस रहे हो तुम। और इसी दौरान जयवीर ने फायर आर्म से उसके ऊपर प्रहार किया जिससे गोली उसकी जान में लगी है। कैलाश हॉस्पिटल में एडमिट है, खतरे से बाहर है, इलाज चल रहा है। अभियोग पंजीकृत किया जा चुका है। अभियुक्त की शीघ्र ही गिरफ्तारी कर ली जाएगी।